गुड मॉर्निंग। मैं डॉक्टर रजनीश खान। आज मैं आप लोगों के सामने कुछ पेश करना चाहता हूं और वो है सेल्फ एडजस्टमेंट फुल बॉडी। ठीक है, तो मैं स्टार्ट करता हूं। फर्स्ट ऑफ ऑल सर्वाइकल। शोल्डर करते हैं। एल्बो, रेस्ट, फिंगर, हम लोग थोरेसिक वर्किंग ज़्यादा करेंगे। लंबर स्पाइन, हेलबोन को, नी, एंकल जॉइंट, एंकल जॉइंट डिवर्जन इमर्जेंट, मेटाटार्सल, फ्रेंड्स। तो ये छोटी सी एडजस्टमेंट वीडियो, सेल्फ एडजस्टमेंट वीडियो आप लोगों को कैसी लगी, और ये थोड़ा हम लोगों को कमेंट में और शेयर और लाइक। धन्यवाद।